मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं फर्स्ट टाइम में ट्रैक्टर चला लूंगा। तो आज का व्लॉग स्टार्ट होता है गांव से और ये है हमारा ट्रैक्टर जिसे हमने अभी ही खरीदा था और हम इसमें भर रहे हैं खाद जिसे हम डालेंगे खेत में। फिर ट्रॉली भरने के बाद हम ट्रैक्टर को ले आते हैं खेत पे और भैया अभी गेट खोल रहे हैं। फिर मेरे अंकल ट्रैक्टर को अंदर ले आते हैं। फिर हम खाद को खेत में खाली कर देते हैं और यहाँ से सनसेट भी दिख रहा था। और फिर मैं ट्रैक्टर के पीछे खेत में चलने लग जाता हूँ। फिर रात को हम पटाखे फोड़ने लग जाते हैं और जिसको भी इस पटाखे का नाम पता है वो कमेंट कर देना। व्लॉग को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। इस पटाखे की आवाज कुछ ऐसी थी।